राजस्थान के हनुमानगढ़ में वायुसेना का मिग-21 क्रैश, घर पर गिरा फाइटर जेट, 3 महिलाओं की मौत, पायलट पैराशूट से कूदकर बचा। हनुमानगढ़ में सोमवार सुबह मिग-21 फाइटर जेट क्रैश हो गया। फाइटर जेट बहलोल नगर के इलाके में एक घर पर गिरा। इस घर में रहने वाली 3 महिलाओं की मौत हो गई। पुलिस ने बताया कि पायलट सुरक्षित है। हादसे के बाद घटनास्थल पर बड़ी संख्या में ग्रामीण जमा हो गए। मृतकों के नाम बशो कौर, बंतो और लीला देवी है। पायलट राहुल अरोड़ा 25 ने पैराशूट से कूदकर अपनी जान बचाई। उन्हें सूरतगढ़ भेजा गया है। जोरदार धमाका और पूरा घर ध्वस्त। ग्रामीणों ने बताया कि विमान के घर पर गिरने के बाद जोरदार धमाका हुआ। धमाके की आवाज़ सुनकर ग्रामीण मौके पर पहुंचे तो देखा कि घर ध्वस्त हो गया था। घर में मौजूद 3 महिलाओं की मौके पर ही मौत हो गई थी। आसपास के घरों को भी नुकसान पहुंचा है। उन्होंने बताया कि पुलिस प्रशासन के लोग जब तक पहुंचे, लोगों ने शव बाहर निकाल लिए थे। घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इसके बाद जेसीबी से मलबे में और लोगों की तलाश की, लेकिन कोई डेड बॉडी नहीं मिली। गांव में करीब 600 घर हैं। एयरफोर्स ने कहा, मिग-21 ट्रेनिंग उड़ान पर था। उड़ान के दौरान पायलट को इमरजेंसी सिचुएशन का पता चला। उसने एयरक्राफ्ट को संभालने की कोशिश की। जब वह ऐसा नहीं कर पाया तो उसने विमान से इजेक्ट करने का फैसला किया। सूरतगढ़ एयरबेस से करीब 25 किलोमीटर दूर पायलट मिला। उसे मामूली चोटें आई हैं। हादसे की जांच शुरू कर दी गई है। 50-50 लाख मुआवजे की मांग। हादसे में मारी गई महिलाओं के परिजन शवों को रखकर सरकारी नौकरी और मुआवजे की मांग पर अड़ गए थे। इस पर मृतकों के परिजन को 5-5 लाख मुआवजा देने की घोषणा की गई, जबकि नौकरी के लिए सरकार को प्रस्ताव भेजने की बात कही थी। परिजन 50 लाख मुआवजे की मांग पर अड़े हैं। परिजनों ने शवों का पोस्टमार्टम करवाने से इनकार कर दिया है। 16 महीने में 7 बार क्रैश हुआ मिग-21। 5 जनवरी 2021, 17 मार्च 2021, 20 मई 2021, 25 अगस्त 2021, 25 दिसंबर 2021, 28 2022, 8 मई 2023 को लास्ट जो आज का